हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कॉल पर बात करते समय आवाज़ डबल डबल आ रही है तो कैसे सही करेंगे। तो देखिए, इसे सही करने के लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे, तो इसी सेटिंग्स में आना है और अब नीचे आकर डायलर ऐप को खोजना है जिससे फ़ोन करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर आ गया फ़ोन ऐप, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। अगर ऐप को ढूंढने में कोई प्रॉब्लम होगी तो देखिए सबसे ऊपर आएंगे तो यहाँ पर सर्च का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर लिखना है फ़ोन। तो देखिए फ़ोन ऐप आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके ओके कर देना है। तो ऐसा करने से कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। और अब आ जाना है बैक होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। तो जैसे ही फ़ोन को स्विच ऑन करेंगे तो फ़ोन में नेटवर्क आ जाएगा और फिर आप कॉल पर बात करेंगे तो आवाज़ डबल डबल नहीं आएगी। कभी कभी नेटवर्क में कोई इशू रहता है, कोई प्रॉब्लम रहता है, तो ऐसा होता है। तो ये कुछ समय में अपने आप ही ठीक हो जाएगा और इस तरह से आप अपने फ़ोन में ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।